بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم أجرنا من النار آمنت بالله صدق الله العظيم محترم سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں قاری محمد الیاس آزاد ہزاروی شاذلی اپنے چینل سے آپ کے ساتھ مخاطب ہوں اور خوش آمدید کہتا ہوں آج میں آپ کے ساتھ ایک ایسا وظیفہ شیئر کرتا ہوں جس کی برکت سے اللہ رب العزت جہنم سے حفاظت فرمائیں گے اس سے پناہ ملے گی پہلے جہنم کا مختصر سا تذکرہ میں آپ کے سامنے کرتا ہوں جو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ جبرائیل امین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے غم زدہ حالت میں تھے چہرے کا رنگ فق ہو گیا رنگ اڑ گیا تھا آپ نے پوچھا جبرائیل اس سے پہلے میں نے آپ کو اتنی پریشانی میں نہیں دیکھا کیا معاملہ ہے تو جبرائیل امین عرض کرنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آج میں جہنم کے کچھ حالات دیکھ کر آیا ہوں جب تک کوئی آدمی جہنم سے بچنا نہیں چاہے گا اور بچنے کے لیے اعمال صالحہ نہیں کرے گا اس وقت تک وہ نہیں بچ سکتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے جبرائیل کچھ حالات ہمیں بھی بتائیے تو جبرائیل امین عرض کرنے لگے کہ اللہ رب العزت نے جہنم کو پیدا کیا ایک ہزار سال تک دھونکا اس کی آگ سفید ہو گئی پھر ایک ہزار سال تک دھونکا اس کی آگ سرخ ہو گئی اور پھر ایک ہزار سال تک دھونکا تو اس کی آگ سیاہ ہو گئی اس کی سیاہی دن بدن بڑھتی جا رہی ہے اس کی لپٹیں دن بدن زیادہ ہو رہی ہیں اور اس کی تپش دن بدن زیادہ ہو رہی ہے اگر سوئی کے ناکے کے برابر بھی جہنم کو کھول دیا جائے تو ساری دنیا اس کی تپش سے ہلاک ہو جائے گی اگر کسی جہنمی کا کپڑا فضا میں لٹکا دیا جائے اس کی سوزش سے اس کی تپش سے ساری دنیا تباہ ہو جائے گی ختم ہو جائے گی نام و نشان مٹ جائے گا اور اس جہنم کے اندر لوگوں کو ہانک کر فرشتے لے جائیں گے اور ان کے منہ کے اندر لوہے کی لگام ڈال کر پاخانے کے راستے سے نکالی جائے گی ان کا چہرہ سیاہ ہوگا اور ان کے ساتھ ان کے شیاطین بھی ہوں گے اس حالت میں فرشتے ہانک کر ان کو جہنم کے اندر لے جائیں گے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ باتیں سن کر پریشان ہو گئے تو پھر فرمایا جبرائیل امین نے پھر عرض کی کہ جہنم کے اندر جو طبقات ہوں گے وہ مخصوص ہوں گے اور بڑے بڑے ان کے دروازے ہوں گے
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या हमारे मकानों की तरह दरवाजे होंगे? तो जिब्राइल अमीन ने अर्ज की, नहीं, वो ऊपर नीचे होंगे। सबसे नीचे जो जहन्नम है उसका नाम हाविया है और उसके अंदर मुनाफिकीन होंगे। इन्नल मुनाफिकीन फिद्दरकिल असफले, सबसे निचले दर्जे के अंदर मुनाफिक होंगे और उसके ऊपर दूसरा दर्जा हाविया है जिसके अंदर शिर्क करने वाले होंगे। अल्लाह ने फरमाया, इन्नमल मुशरिकून नजसुन, वो नापाक हैं, शिर्क करने वाले पलीत हैं, वो हाविया के अंदर होंगे। फिर तीसरा दर्जा सकर है जिसके अंदर साइबीन होंगे, यानी बेदीन किस्म के लोग जिनके नज़दीक दीन की कोई हैसियत नहीं, काफिर और मुस्लिम सबको एक जैसा समझते हैं। फिर चौथा दर्जा जिसका नाम लजा है, उसके अंदर शयातीन और उसके पैरोकार और जितने भी ये जादू का अमल करने वाले हैं वो सारे उस चौथे दर्जे के अंदर होंगे। पांचवा दर्जा खुतामा है जिसके अंदर यहूद होंगे और छठा दर्जा सईर है जिसके अंदर ईसाई होंगे। यहाँ तक बताकर जिब्राइल अमीन खामोश हो गए। आपने फरमाया, जिब्राइल सातवें दर्जे का क्यों नहीं बताते? जिब्राइल अमीन ने शर्म से डरते हुए झिझकते हुए कहा, ए महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सातवें दर्जे में आपकी उम्मत के वो लोग जो गुनाह करते करते बगैर तौबा के मर गए, वो सातवें दर्जे में होंगे। आपने ये सुना, बेहोश हो गए, गिर गए। जिब्राइल अमीन ने आपका सर मुबारक अपनी गोद में रखा। बड़ी देर के बाद होश आया तो आपने फरमाया, ए जिब्राइल, मुझे तो आपने बड़े गम में डाल दिया, बड़ी परेशानी में मुब्तला कर दिया, क्या मेरी उम्मत के लोग भी जहन्नम में जाएंगे? फिर जिब्राइल अमीन ने अर्ज की, ए मेरे महबूब, आपकी उम्मत के वो लोग जो गुनाह करते करते बगैर तौबा के मर गए, वो जहन्नम में जाएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सुनकर परेशान हुए, रोते हुए घर की तरफ गए। दूसरे दिन भी इसी तरह रोते रहे। नमाज के लिए आप जाते, रोते हुए जाते और रोते ही वापस आ जाते। तीन दिन इसी तरह गुजर गए। तीसरे दिन सहाबा-ए-किराम भी देखकर परेशान हो गए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये रोना देखा नहीं जाता। सिद्दीक-ए-अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो आपके घर तशरीफ ले गए, दरवाजे पे जाके दस्तक दी, अंदर से कोई आवाज़ ना आई, रोने की ही आवाज़ थी। फिर फारूक आजम रजी अल्लाह ताला अन्हो तशरीफ ले गए, उनको भी कोई जवाब ना मिला। फिर हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हो तशरीफ ले गए, उनको भी कोई जवाब ना मिला। सारे इकट्ठे होकर आपकी लखते जिगर नूरे बसर सैयदा फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा के पास तशरीफ ले गए, जाके सारा वाकया बताया। आप भी परेशान हो गई, गमजदा हो गई, चादर ओढ़ी, सैयदा फातिमा तशरीफ ले गई, जाके दरवाजे पे दस्तक दी और बताया, अब्बा जान, मैं फातिमा आई हूँ। दरवाजे को आपने खोलने का हुक्म दिया। दरवाज़ा खोला गया, देखा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में पड़े हैं, रो रहे हैं, उम्मत के लिए दुआएं कर रहे हैं, परेशानी के आलम हैं। सैयदा फातिमा रजी अल्लाह ताला ने अर्ज की, ए अब्बा जान, किस चीज़ ने आपको परेशान कर दिया, किस चीज़ ने आपको रुला कर रख दिया? तो आपने फरमाया, मेरी बेटी, मेरे पास जिब्राइल अमीन आए और उन्होंने ये बताया कि जहन्नम के अंदर आपकी उम्मत के लोग भी जाएंगे। तो मैं परेशान हो गया, मैं रो रहा हूँ, क्या मेरी उम्मत के लोग भी जहन्नम में जाएंगे? तो सैयदा फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज किया कि किस तरह वो लोग जहन्नम में जाएंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दूसरी उम्मतों के लोग और दूसरे नबियों के उम्मतों के जो लोग होंगे उनके मुंह में लोहे की लगाम भी होगी और उनके चेहरे सयाह होंगे, और मेरी उम्मत के जो लोग होंगे उनके मुंह के अंदर लोहे की लगाम नहीं डाली जाएगी और उनके चेहरे सयाह नहीं होंगे। उनको फरिश्ते हाँ कर ले जाएंगे,
जब जहन्नम के दरवाजे पे पहुंचेंगे, जाते वक्त वो या मोहम्मद पुकारते जाएंगे। जब दारोगा जहन्नम को देखेंगे तो वो या मोहम्मद कहना भी भूल जाएंगे। दारोगा जहन्नम कहेगा, तुम कौन लोग हो? तुम्हारे मुंह के अंदर लोहे की लगाम भी नहीं है, तुम्हारे चेहरे भी सयाह नहीं है, तुम यहाँ क्यों आए हो? वो खामोश होंगे, कुछ नहीं बता सकेंगे, रोएंगे, इतना ज्यादा रोएंगे कि रोते रोते आंसू खत्म हो जाएंगे, खून आंखों से टपकने लगेगा। तो फरिश्ते कहेंगे, दारोगा जहन्नम कहेगा, काश ये रोना तुम्हारा दुनिया के अंदर होता तो जहन्नम की आग को ठंडा करके रख देता, आज यहाँ आंसू बहाने का, आज यहाँ पे रोने का कोई फायदा नहीं है। पूछेंगे, बताओ तुम कौन लोग हो? वो कहेंगे, हमें और तो कुछ पता नहीं, हमारे जो पैगंबर थे उनके ऊपर कुरान पाक नाजल हुआ था, रोजे फर्ज हुए थे। तो दारोगा जहन्नम कहेगा, वो तो सारे नबियों के सरदार मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। जब नाम सुनेंगे कहेंगे, हाँ हम उन्हीं के उम्मती हैं, हम प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। वो आगे जब बढ़ेंगे तो आग पीछे हटेगी, इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मतियों को आग नहीं जलाएगी। और वो जबान से कहेंगे, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। जब ये बात कहेंगे, ये कलमा पढ़ेंगे, इसका विर्द करेंगे तो आग पीछे हट जाएगी। तो आवाज आएगी कि इनको जलाओ, हुक्म यही है। तो दारोगा जहन्नम फिर आवाज देकर आग को भी कहेगा कि अल्लाह का हुक्म यही है, आग उनके ऊपर मुसल्लत हो जाएगी, लिपट जाएगी, सिर्फ उनका सीना और चेहरा बाकी रहेगा। इसलिए सीने के अंदर ईमान होगा और चेहरा बचा होगा, उन्होंने कुछ सजदे किए होंगे, ईमान की हरारत मौजूद होगी, इस वजह से उनका चेहरा महफूज रहेगा। हजार हा साल जब तक अल्लाह चाहेंगे जहन्नम में उनको रखेंगे। फिर एक दफा अल्लाह फरमाएंगे, महबूब जाओ, जाके अपनी उम्मत का जायजा लो। और उससे पहले कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताएं, जिब्राइल अमीन को कहा जाएगा, ऐ जिब्राइल जाके उम्मत मोहम्मदिया का जायजा लो। जब जिब्राइल अमीन जाएंगे, देखेंगे जहन्नम के अंदर उनकी बुरी हालत है, और वो फरिश्ते को देखकर ये समझ जाएंगे कि ये नूरानियत वाला फरिश्ता है, कोई अजाब वाला फरिश्ता नहीं है। तो खुश होंगे और कहेंगे, हमारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह दो कि हमारी नाफरमानियों की वजह से, गलतियों की वजह से आपसे हम जुदा हो गए, आपसे दूर हो गए, जहन्नम में पड़े हुए हैं, ये हमारा पैगाम हमारे महबूब तक पहुँचा दो। जिब्राइल अमीन अल्लाह की बारगाह में हाजिर होंगे, जाके बताएंगे उम्मत मुहम्मदिया की बुरी हालत है, जहन्नम में वो आग के अंदर पड़े हुए चिल्ला रहे हैं, उनके वजूद स्याह हो चुके हैं। अल्लाह पूछेंगे, ऐ जिब्राइल क्या उन्होंने कोई पैगाम भी दिया है? तो उस वक़्त जिब्राइल अमीन बताएंगे, हाँ उन्होंने ये कहा है कि हम गुनाहों की वजह से जहन्नम में आ गए, आपसे दूर हो गए, हमारा सलाम हमारे महबूब तक पहुंचा दो। अल्लाह कहेंगे, ऐ जिब्राइल जाओ उनके महबूब तक ये पैगाम पहुंचाओ। उस वक़्त हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़ेद मोतियों के महल में आराम फरमा रहे होंगे, और उस महल के 4000 दरवाजे सोने के होंगे। जिब्राइल अमीन जाकर पैगाम देंगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेचैन हो जाएंगे, कहेंगे ठीक है मैं तुम्हारे साथ ही चलता हूँ। वो जहन्नम के दरवाजे पे पहुँचेंगे, उम्मती देखकर खुश हो जाएंगे, कहेंगे ऐ महबूब हम गुनाहों की वजह से यहाँ आ गए, हमारी आपसे जुदाई हो गई, अब अल्लाह के सामने सफारिश करें। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दारोगा जहन्नम को कहेंगे, इनको बाहर निकालो, जा बाहर आएंगे चेहरे उनके सयाह होंगे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको नहरे रिजवान पे ले जाएंगे, वहाँ गुस्ल करेंगे और उनका वजूद साफ शफाफ हो जाएगा, लेकिन पेशानी पे लिखा होगा, उतका उर रहमान हुआ जहन्नमी यून हाजा
उताक और रहमान ये वो जहन्नमी हैं जिनको अल्लाह ने आज़ाद कर दिया। इस वजह से वो शर्मिंदगी महसूस करेंगे, निदामत महसूस करेंगे। इस हालत में जब जन्नत के दरवाजे पर जाएंगे तो वो इतने शदीद किस्म के शर्मसार होंगे, कहेंगे ये दाग भी हमसे मिटा दिया जाए, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी रहमत से वो दाग भी मिटा देंगे। इस तरह वो भी जन्नत के अंदर चले जाएंगे। काफिर जब ये मामला देखेंगे तो परेशान हो जाएंगे। रुबामा युवद्दुल्लज़ीना कफरू, उस वक़्त काफिर अफसोस करेंगे, काश हम भी कलमा पढ़ लेते तो जन्नत में चले जाते। फिर अल्लाह मौत को लाएंगे जो मेंढे की शक्ल में आएगी, जहन्नमियों के पर्दे भी हटा दिए जाएंगे, जन्नत वाले भी पर्दे हटा दिए जाएंगे। जन्नत वाले भी मौत को देखेंगे, जहन्नम वाले भी देखेंगे। इज़राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म होगा अब मौत को ज़िबा कर दो, वो मौत को ख़त्म कर देंगे। जहन्नमी परेशान हो जाएंगे, आज के बाद हमारे ऊपर मौत भी नहीं है। तो जन्नत वाले खुश हो जाएंगे, अब मौत से ही छुटकारा हो गया। ये इतना खौफनाक मंजर है जिस मंजर ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी रुला दिया, परेशान कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो शख्स सिर्फ तीन मर्तबा अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार ये रात को पढ़ लेगा और इसी तरह तीन मर्तबा सुबह को पढ़ लेगा अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन्नार, अल्लाह उसको दोज़ख से महफूज फरमाएंगे। सुबह पढ़ लिया, दिन में मौत आ गई, अल्लाह जहन्नम से हिफाजत फरमा कर जन्नत में दाखिल फरमा देंगे। रात को पढ़ लिया, रात को मौत आ गई, अल्लाह रब्बुल इज्जत जहन्नम से महफूज फरमा कर जन्नत के अंदर दाखिल फरमा देंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत इस मुख्तसर वजीफे के ऊपर सही मानों में पाबंदी से अमल करने की तौफीक अता फरमाए। हमारी वीडियो आपको पसंद आए इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अल्लाह पाक आपका हामी व नासर रहे। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।